Mr. Devraj, please pick up the phone. Mr. Devraj, please pick up the phone. Mr. Devraj, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट हूँ आपका दोस्त इस्माइल। तो दोस्तों मुझे कमेंट आता है देवराज नाम का रिंगटोन बनाना, तो मैं चाहूँ देवराज नाम का रिंगटोन लेके अगर आपको इसी तरह इस रिंगटोन को डाउनलोड करना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया जाके डाउनलोड कर लो। अगर आप भी इसी तरीके से अपने नाम के रिंगटोन बनाना चाहते हो तो मुझे कमेंट से करके बता देना अपना DJF का नाम, या जिस भी नाम से आप रिंगटोन बनाना चाहते हो मुझे कमेंट से करके बता देना। मैं सबके नाम के रिंगटोन यूट्यूब पर जल्द से बनाने की अपलोड करने की कोशिश करूँगा। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे क्या होगा, जब भी आपके नाम की रिंगटोन बनाकर अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन जाएगी, आप रिंगटोन को जिला के डाउनलोड करके सेट कर सकोगे। चलो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तक के लिए बाय बाय।